वेलकम है आप सभी का दोस्तों हमारे इस चैनल पर। मैं हूं आसिफ और आप देख रहे हैं खान साहब ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही काम आने वाला है आप सभी को। अगर आप टिकटॉक वीडियोस या फिर आप फ़नी वीडियोस या फिर आप मान लो दोस्तों अगर आप व्लॉग्स बनाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम आने वाला है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जिसमें बहुत सारे आपको फ़नी साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं, जिसे आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद आप अपने वीडियो में उसे ऐड कर अपने वीडियो को और भी फनी बना सकते हैं। देर ना करते हुए इस वीडियो को आगे ले चलते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम है मेमे साउंड और इस एप्लीकेशन की लिंक मैंने अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। आप वहां जाके इसे डाउनलोड कर लेना। तो मैंने भी इसे डाउनलोड कर लिया है। अब इसे सिंपली ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही कुछ इस तरह हमें देखने को मिल जाता है इसका इंटरफेस, और यहाँ बहुत सारे आपको कैटेगरी मिल जाती है साउंड इफेक्ट्स के। तो यहाँ पर एक कैटेगरी है टिकटॉक की भी दोस्तों, और आपको बहुत सारे मिल जाते हैं। तो चलिए किसी एक कैटेगरी को हम चूज़ कर लेते हैं। तो ये वाली साउंड इफेक्ट्स की आपको यहाँ पर एक कुछ साउंड आपको सुना देता हूँ। तो है ना दोस्तों बहुत ही कूल एप्लीकेशन। आप बहुत सारे आपको दोस्तों यहाँ पर साउंड इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं दोस्तों, बहुत सारे आपको, जैसा कि ये विंडोज़ 95 और विंडोज़ एक्सपी। अब बात आती है दोस्तों इसे डाउनलोड किस तरह करें हम। तो यहाँ पर आपको सिंपली करना है क्या है, आपको इस वाले साउंड पर आपको होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आपको पहला करना क्या है, सेव टू डिवाइस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सेव टू लोकल स्टोरेज पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर कन्फर्म पर क्लिक करना है। कन्फर्म पर क्लिक करते हैं आपका जो साउंड इफेक्ट्स है आपका मेमोरी कार्ड में डायरेक्टली सेव हो जाएगा दोस्तों। बहुत ही है ना दोस्तों कूल एप्लीकेशन, आप बहुत ही आसानी से इसे यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए देखते रहिए हमारा ये चैनल।